हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल व्हाट्सएप हाउ। आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आपका सैमसंग स्मार्टफोन किसी एक पर्टिकुलर डे पे ऑफ हो जाता है या नाइट में ऑफ हो जाता है, तो उसे कैसे ठीक करेंगे। जैसे मेरे मोबाइल में प्रॉब्लम थी कि एवरी फ्राइडे ये जो है मेरा फ़ोन ऑफ हो जाता था। इस चीज़ को आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो आइए हम शुरू करते हैं। आपको सबसे पहले जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जा कर के सर्च करेंगे डिवाइस केयर। सबसे इजीएस्ट वे बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप सेटिंग में जाके एक एक करके ढूंढेंगे तो उसमें थोड़ा इजी नहीं होता है। तो जब हम डिवाइस केयर पे क्लिक करेंगे, डिवाइस केयर पे क्लिक करेंगे तो दो ऑप्शन आएगा। जस्ट अ सेकेंड। देखिए डिवाइस केयर, फोर्स स्टॉप, यहाँ पे आपका बैटरी, मोबाइल डाटा, वो सारा कुछ आपका यहाँ पे दिखा रहा है। बैक करेंगे, इसके ऊपर जो डिवाइस केयर है उस पर क्लिक करेंगे। जब डिवाइस केयर पे हम क्लिक करेंगे तो नीचे देखेंगे इसमें बैटरी, स्टोरेज, मेमोरी, सिक्योरिटी सबका देगा। क्लिक करने के बाद तीन जो डॉट हैं उस पर आप क्लिक करेंगे। तीन डॉट पे क्लिक करेंगे तो ऑटो रीस्टार्ट का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखेगा। ऑटो रीस्टार्ट और शटडाउन का देखिए मेरा फ्राइडे पे टिक हो रखा है, इसलिए मेरा फ़ोन एवरी फ्राइडे ऑफ हो जा रहा था। तो इसको क्या करना है, डिसेबल कर देना है और आपकी प्रॉब्लम जो है ये ऑटो शटडाउन की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। आशा करता हूँ आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल होगा, और आपको मेरी अगर पसंद आए मेरा वीडियो तो सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। थैंक यू, थैंक्स, बाय।